अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद रखता हूँ कि आप सब ठीक होंगे। आप मुझे देख सकते हैं, मैं पहाड़ में मौजूद हूँ, कलाम साथ में, जो पहाड़ के नाम से जाना जाता है। आप मेरे उस पहाड़ को देख सकते हैं, चारों तरफ बर्फबारी है पहाड़ की, और वहाँ भी देख सकते हैं चारों तरफ बर्फबारी है। और आपको मैं बताता जाऊँ कि जल्दी जल्दी आइए और बर्फ़ को एंजॉय कीजिए। कंजूसी नहीं करनी है आपको आना है, अभी से सामान बांधो और कल इंशाल्लाह ताला कलाम के लिए रवाना हो।